अगर आपका भी हाल गर्मी में कुछ ऐसा हो चुका है, गर्मी के सीजन को तो हम अरे तुझे नहीं बोल सकते, लेकिन गर्मी को तो बोल सकते हैं। इसीलिए आज मैं लेकर आया हूँ एक शानदार 8 इंच मिनी टेबल फैन जो आपकी गर्मी की प्रॉब्लम के लिए परफेक्ट सॉल्यूशन है। 4000 mAh की पावरफुल बैटरी के साथ ये फैन लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्मेंस देता है एंड ये रिचार्जेबल है, जिससे आप फैन को एक बार चार्ज करने पर घंटों तक यूज कर सकते हैं। अब चाहे करंट भी चला जाए, आपको गर्मी फील नहीं होगी। इस फैन में इंटीग्रेटेड LED लाइट भी है जो रात को लाइट जाने पर अच्छी लाइट प्रोवाइड करती है। ये फैन 360 डिग्री रोटेट होता है, जिससे आपको हर कॉर्नर में कंटिन्यूअस एयर फ्लो मिलेगा। अगर आपको बाय करना है तो हर प्रोडक्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आप जाकर ऑर्डर कर सकते हैं। अब सिर्फ सेव करके मतलब ऑर्डर करो और स्मार्ट बनो।